दोस्तों, ये है पाकिस्तान का हेलीकॉप्टर और ये है इंडिया का हेलीकॉप्टर। पाकिस्तान वाले कहते हैं हमारा हेलीकॉप्टर सबसे ताकतवर है। इंडिया वाले कहते हैं हमारा हेलीकॉप्टर ही असली शेर है। अब दोनों के बीच हवा में पावर चैलेंज होता है, लेकिन विनर वोटिंग से तय होगा। पाकिस्तान को सपोर्ट करने वाले कमेंट करेंगे और इंडिया को सपोर्ट करने वाले लाइक सब्सक्राइब करेंगे। देखते हैं किसका हेलीकॉप्टर आसमान पर राज करता है